दोस्तों, दूसरी जंग अज़ीम में अमेरिका का जापान पर एटॉमिक अटैक करने के बाद भले ही जापान और इसके इत्तेहादी जर्मनी और इटली को इस जंग में शिकस्त का सामना करना पड़ा, मगर उस वक्त जर्मनी के पास दुनिया की बेहतरीन टेक्नोलॉजी थी और इसी में से एक थी द एनिग्मा मशीन। ये मशीन आर्मी के टॉप सीक्रेट कम्युनिकेशन में इस्तेमाल की जाती थी। मसलन अगर कोई शख्स इस मशीन में कोई मैसेज टाइप करता तो ये मशीन उस मैसेज के लेटर्स को इनक्रिप्ट करके एक न्यू मैसेज जनरेट कर देती, और जब इस इनक्रिप्ट यानी तब्दील शुदा मैसेज को किसी दूसरी एनिग्मा मशीन में टाइप किया जाता तो हमें ये मशीन ओरिजिनल इंफॉर्मेशन रिटर्न कर देती। बाद में ये मशीन ब्रिटेन के हाथ में लग गई, जिन्होंने इस मशीन को एक मैथमेटिशियन एलन ट्यूरिंग को दिया और इस तरह जर्मन आर्मी की टॉप सीक्रेट कम्युनिकेशन डीकोड होना शुरू हो गई। नाज़रीन, ये एलन ट्यूरिंग का कॉन्सेप्ट था कि किस तरह हम मशीन्स को लॉजिकल इंस्ट्रक्शंस देकर उनसे काम करवा सकते हैं।